नमस्कार दोस्तों, आप सभी को जॉब टैलेंट टारगेट पे स्वागत है। बीएसएससी की तरफ से न्यूज आया है। 25 फरवरी को प्रथम इंटर स्तरीय मुख्य परीक्षा का रिजल्ट निकलेगा। बिहार कर्मचारी चयन आयोग ने अपने वेबसाइट पर इस संभावित तिथि की सूचना देने के साथ साथ शनिवार को अभ्यर्थी को इसके बाद शारीरिक दक्षता परीक्षा, टंकन और आशुलेखन परीक्षा और अन्य जांच परीक्षा के लिए भी अब सूचना तैयार रहने के लिए और इस संदर्भ में अगली सूचना के लिए नियमित रूप से आयोग की वेबसाइट को देखने के लिए कहा है। चलिए आपको हम नोटिस दिखाते हैं। बिहार कर्मचारी चयन आयोग द्वारा पोस्ट वेटनरी कॉलेज पटना 14 आवश्यक सूचना ज्ञापन 279 बटा पटना दिनांक 29/1/2021 विज्ञापन संख्या 06060114 पद प्रथम इंटर स्तरीय संयुक्त मुख्य प्रतियोगिता परीक्षा 2014 के अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है कि उक्त परीक्षा का परीक्षाफल 25 फरवरी 2021 तक प्रकाशित किए जाने की संभावना है। परीक्षा फल के अनुसार आयोग अभ्यर्थी को अपने विकल्प के आलोक में शारीरिक दक्षता परीक्षा, टंकन परीक्षा, आशुलेखन परीक्षा एवं अन्य जांच परीक्षा के लिए परिणाम प्रकाशन के पश्चात अल्प सूचना बुलाया जाएगा और सभी प्रक्रिया शीघ्र समाप्त करने की कार्रवाई की जाएगी। अभ्यर्थी को निर्देश दिया जाता है कि अद्यतन सूचना हेतु आयोग के वेबसाइट bssc.bihar.nic.in का अवलोकन करते रहें। बिहार कर्मचारी चयन आयोग पटना द्वारा। कृपया आप अपना नोटिस देखते रहें, ध्यान रखें। थैंक यू।